तो इसको समझने के लिए मैं आपको एग्जाम्पल्स देता हूँ और एक एडमिशन की और आपको प्रॉपरली समझा देता हूँ कि किस तरह आपने इन चीज़ों को इंश्योर कर लेना है फ़ीस जमा कराने से पहले पहले ताकि ये ना हो कि किसी भी तरह से आपका एडमिशन जैसा आप चाह रहे थे कि पाँचवें सेमेस्टर में हो जाए तो वो वहाँ पे ना हुआ हो बल्कि फर्स्ट सेमेस्टर में हो गया हो तो आ, दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूँ कि एंट्री रूट वाला ऑप्शन इस तरह इस्तेमाल होता है या पाँचवें सेमेस्टर वाला जिन्होंने बीए किया हुआ है बीएससी की हुई है एडीपी किया हुआ है एडीएस किया हुआ है या कोई भी फोर ईयर डिग्री की हुई है बी वगैरह तो वो अप्लाई कर सकते थे जैसा कि आज लास्ट डेट है तो एडमिशन क्लोज हो चुके हैं तो इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि आपके साथ इस वीडियो को शेयर करूँ ताकि आपको इन चीज़ों का क्लियर पता चल जाए तो उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं वीडियो में पढ़ते हुए अब आपको बहुत सारी मालूम दरकार होंगी तो वो वो सारी की सारी आपको इन शाला इस, इस चैनल के ऊपर मिल जाया करेंगी तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी वीडियो का नोटिफिकेशन आए वो आपके पास पहुँच जाए तो सबसे पहले पाँचवा समय से जब आप करवाते हैं खुद करते हैं या किसी भी तरह से आपको आ, किसी दूसरे से करवाते हैं या कैंपस से करवाते हैं तो चीज़ों को आ, हमारी कैंपस की तो कोशिश है कि जब तक हम कोर्स एग्जामेशन की मेल कंफर्म नहीं कर लेते स्टूडेंट से उनको चेक करवा के बार बार कह के तब तक हम उनसे फ़ीस पे करने का नहीं कहते क्योंकि ये ज़रूरी होती है कि आप उसको पहले जो पाँचवें सेमेस्टर में अप्लाई कर रहे हैं उसको आइडिया हो जाए कि आप आगे जो पढ़ने वाले हैं वी यू में तो आपको किस तरह का जो है वो सारी चीज़ें होनी नहीं आगे कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं कोर्स एग्जामेशन का मतलब क्या है आ, तो पांचवें सेमेस्टर का मतलब क्या है ये सारी चीज़ें समझ आ जाती हैं तो आ, मैं आपको बताता हूँ एक फॉर्म नंबर ले लेते हैं हम यहाँ पे और सबसे पहले एक फॉर्म नंबर है हम इसको चेक कर लेते हैं ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका एडमिशन कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ तो आप उसके लिए क्या करेंगे आप आपने जाना है वर्चुअल यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर एडमिशन में जाना है और उसके बाद वहाँ पे आपने देखना है रिफ्रेश कर लूँ प्रॉपरली साइट ओपन नहीं हुई थी यहाँ पे और आने के बाद आपने एडमिशन के अंदर एडमिटेड कैंडिडेट लिस्ट और उसके बाद आपने एडमिशन स्टेटस अपना चेक करना है यहाँ पे चेक करेंगे और यहाँ पे अगर अपना फॉर्म नंबर डालते हैं तो फिर आपको मालूम मिल जाएंगी कि अभी आपका एडमिशन हुआ या नहीं हुआ ये देखिए यहाँ पे एडमिशन कंफर्म हो चुका है यानी कि स्टूडेंट ने फीस पे कर दी है ये नाम है वग़ैरह सारा कुछ एडमिशन कंफर्म है अब जो प्रोसेस था वो मैं आपको बता देता हूँ कि इस स्टूडेंट ने पाँचवें सेमेस्टर बी ए सोश आ, में अप्लाई किया था और उसकी बेस थी बी यानी उन्होंने बी किया हुआ था तो जैसे ही अप्लाई करते हैं आपके पास एक ईमेल आ जाती है सबसे पहले क्या फॉर्म आपका सबमिट हो गया है और सबमिट होने के बाद क्या होता है कि आपको वेट करना पड़ता है फॉर्म प्रोसेस में चला जाता है इसके ऊपर टाइम लगता है तो जो आपको मेल आती है ना यूनिवर्सिटी की तरफ से कोर्स एग्जामेशन की तो सबसे पहली मेल अगर कोई आपका एग्जामेशन ऑब्जेक्शन लगा है किसी भी तरह का वो आप इस मेल को देखें यहाँ पे ठीक है सब्जेक्ट है कोर्स एग्जामेशन ऑफ क्रेडिट हावर्स सईदमान फलां फलाँ फल ये लिखा हुआ है और ग्रीटिंग तो यहाँ पे एक ऑब्जेक्शन लगा था स्टूडेंट को जितने भी पाँचवें सेमेस्टर में अप्लाई करते हैं तो अगर किसी का कोई ऑब्जेक्शन है आ, फाइनल मेल आने से पहले पहले तो वो इस तरह आ जाता है ठीक है यहाँ पर उन्होंने कहा था कि बीए का पार्ट वन और पार्ट टू सिंगल फाइल पीडीएफ में अपलोड करें और वो कर दिया गया ठीक है तो करने के बाद फिर क्या हुआ कि ये दो दफ़ा उन्होंने रिमाइंडर भेजा था यानी कि पाँचवें सेमेस्टर में अप्लाई करते हुए कोई भी Uh, आपको ऑब्जेक्शन आता है तो यूनिवर्सिटी प्रॉपरली इसी इसी शेप में मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि uh, हो सकता है कि आपने मेल चेक की ना की हो या कोई भी मसला हो या भी uh, कोई आपका ऑब्जेक्शन निकल आए क्योंकि आज जिन्होंने अप्लाई किया है हो सकता है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम निकल आए तो क्या करना है उन्होंने इसी तरह करना है कि अपनी ई मेल चेक करते रहना है अब ई चेक करने के लिए सबसे पहले जो मैंने बताया था कि ये ऑब्जेक्शन आ सकता है ऐसे लोगों का आता है ऑब्जेक्शन जिनका बीए या बीएससी पार्ट वन और पार्ट टू होता है यानी एक एक अलग अलग रिजल्ट कार्ड होता है उनका आ जाता है तो अब ई मेल बात हम स्टूडेंट को कहते हैं कि आप अपना इनबॉक्स चेक करें तो उनको इनबॉक्स का तो पता होता है कि इनबॉक्स ये ठीक है जैसे सामने ई मेल आई है, चेक कर ली लेकिन अगर हम कहें कि स्पैम फोल्डर में चेक कर लें तो उनको स्पैम फोल्डर नहीं मिलता तो स्पैम फोल्डर इस तरह होता है कि जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको सिर्फ चंद एक चीजें नजर आ रही हैं, है uh, है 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 सेंट ड्राफ्ट और नीचे मोर लिखा हुआ है मोबाइल में भी इसी तरह ऑप्शन होता है वहाँ से आप देख सकते हैं चूंकि ये कोर्स एग्जामेशन वाली मेल एक सिस्टम जनरेटेड मेल होती है तो बाजूक आप ये नाइनटी फाइव चांसेस होते हैं कि सीधी स्पैम uh, फोल्डर चली जाए यानी जो जी का सिस्टम है वो इसको समझेगा कि ये स्पैम है यानी एक गलत ईमेल है या वायरस टाइप में ई है तो वो इसको अलग से करके यहाँ पे स्पैम में डाल देता है तो आपने क्या करना है स्पैम में चेक कर लेना है यहाँ पे जो भी ई हो और उसके लिए ज़रूरी है कि आपके मोबाइल के ऊपर प्रॉपर इंटरनेट हो और मोबाइल की आपकी स्टोरेज ना फुल हो अगर स्टोरेज फुल होगी तो बाद वो आपकी ई जो नई आ रही आनी होती हैं या आपने सेंड करनी होती हैं वो हो पा नहीं पा रही होती तो मोबाइल आपका प्रॉपरली कंडीशन में होना चाहिए और कोशिश करें कि आप मोबाइल के ऊपर या लैपटॉप के ऊपर जब ईमेल चेक करें लैपटॉप में तो मेमोरी का कोई मसला नहीं होता लेकिन मोबाइलों में ये मसला होता है कि वो मेमोरी फुल हो रही होती है मोबाइल की भी और नई कोई भी ई वगैरह नहीं आ रही होती अब तो एक तो चीज़ ये हो गई कि आपको कुछ ऑब्जेक्शन अगर किसी किस्म का भी आता है वो आपको ई मेल के जरिए इस तरह बता दिया जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट फ जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं तो फौरी तौर पर वो अपलोड कर दें ठीक है अब जो फाइनल ई मेल आती है एग्जामेशन की वो इस तरह को होती है मैं आपको वो भी ओपन करके दिखाता हूँ ठीक है तो ये एक ई मेल आई है फाइनल उनको करने के बाद यूनिवर्सिटी ने जब किया है तो एक ईमेल मेल प्रॉपरली उन्होंने सेंड की स्टूडेंट को कि ये कोर्स एक्सम्शन क्रेडिट हावर्स हैं और ये नाम है ये आपका केस नंबर है ठीक है फलां फ्लॉज और इसके बाद वो बताती है कि ग्रीटिंग ऑफ पाकिस्तान वी हैव रिसीव योर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर एडमिशन इन फिफ्थ सेमेस्टर ऑफ ये प्रॉपरली वो मैं करते हैं और इन ऑर्डर टू कम्प्लीट बी एस सोशल डिग्री बी एस सोशल डिग्री कम्प्लीट करने के लिए यू हैव टू कम्प्लीट वन थर्टी फोर 134 क्रेडिट थर्टी हावर्स यानी टोटल जो बी एस सोशोलॉजी की डिग्री है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि एक सौ चौंतीस हावर्स रिक्वायर्ड होते हैं उसके लिए और कमेटी हैज़ एवेलुटेड यूर एडमिशन एप्लीकेशन यानी कि आपके जो बी ए बेस एप्लीकेशन सेंड की गई थी उसको एवेल किया है और फिर उन्होंने फैसला किया बेस्ड ऑन द सब्जेक्ट कोर्सेज यू हैव ऑलरेडी स्टडीड एंड बी ए जो आपने बी ए में सब्जेक्ट पढ़े थे उसकी बेस के ऊपर उन्होंने उस बेस पे बी एस पे जो सब्जेक्ट पढ़े गए हैं और ये आपके मुख्तलिफ हो सकते हैं मैं जस्ट आज आपको सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ ठीक है कि आपने इस तरह चीज़ें अपनी कन्फर्म करनी है एग्जामेशन ऑफ द फॉलोइंग सब्जेक्ट कोर्सी स्कीम बी एस सोशलॉजी अवेलेबल एट स्टडी स्कीम एक लिंक है इसको आप ओपन करेंगे तो स्टडी स्कीम का लिंक ओपन हो जाएगा वो सु� कहते हैं कि उस बेस के ऊपर बी की बेस के ऊपर जो अपलिकेशन आपने सबमिट की है उसकी बेस के ऊपर हमने इस स्टडीज की बी एस सोशोलॉजी में तो ये जो फॉलोइंग है नीचे टेबल वाले ये सब्जेक्ट हमने एग्जाम कर दिए एग्जाम का मतलब है कि ये माइनस कर दिए ये आपको नहीं पढ़ने पड़ेंगे बी सोशियोलॉजी करते हुए तो ये वहाँ पे किस तरह शो होंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ और उसके बाद यहाँ लिखा है एग्जाम सब्जेक्ट टोटल्स फिफ्टी टू क्रैट हावस यानी ये अठारह के करीब सब्जेक्ट हैं और क्रेट आवर कितने बनते हैं फिफ्टी टू तो अब अगर यहाँ से आगे पढ़े ये क्लियर करना है आपने माइंड में रखना है कि यहाँ पे फिफ्टी टू किसी का कुछ किसी का कुछ आता है इस तरह ठीक है इस केस में फिफ्टी टू क्रेट हावर माइनस कर दिए गए एग्जाम कर दिए टोटल कितने थे एक सौ चौंतीस अब ये जहन में रखिएगा एक सौ चौंतीस टोटल बवंजा माइनस करने हो जाएंगे देयरफॉर रिक्वायर्ड कंप्लीट क्रेडिट आवर्स अब एटी टू करट हावर्स इनको मज़ीद पढ़ने हैं अपनी बी एस की डिग्री कम्प्लीट करते हुए तो बहुत सारे स्टूडेंट ये समझते हैं कि क्या हमने ये सब्जेक्ट पढ़ने ये पढ़ने नहीं हैं ये एग्जेम्प्ट हो चुके हैं माइनस हो चुके हैं ये आपकी उस स्टडी में जो आप कर रहे हैं चाहे कोई भी डिग्री है किसी भी तरह की तो उसमें से ये जो टेबल की शेप में सब्जेक्ट होते हैं ये एग्ज़ैम्प्ट हो चुके होते हैं ये माइनस हो जाते हैं और फिर उसके बाद जो पढ़ने हैं वो आपको फिर जब आप दाखिला ले लेते हैं या आप इस स्टडी स्कीम को चेक कर लें जाके सोशोलॉजी की उसमें से आप देख लें कि सी एस वन जीरो वन माइनस हो गया इको फोर जीरो वन माइनस हो गया इंग्लिश वन ज़ीरो वन टू जीरो वन ई टी टू ज़ीरो टू इस तरह के सब्जेक्ट वो माइनस हो गए तो बाकी आप फिर उसको मैच कर सकते हैं ये कि ये बाकी जो होंगे वो आपको पढ़ने पड़ेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है यू कैन इन रिमेनिंग सब्जेक्ट इन फिफ्थ सेमेस्टर फिफ्थ एंड सब्सिक्वेंट से बाई फॉलोइंग दमेस्टर इनमें जो बाकी रूल्स हैं रूल्स का मतलब है कि आप मैक्मम इक्कीस कर ले सकते हैं यानी एक सेमेस्टर में आप सात सब्जेक्ट रख सकते हैं जो भी यू की पॉलिसी होती है और सेमेस्टर uh, uh, जो रूल्स यहाँ पे कोर्स सिलेक्शन के हैं वो यही बता रहे हैं

पाँचवें सेमेस्टर में अप्लाई किया है वो किस तरह कन्फर्म करें वो इस तरह कन्फर्म करेंगे कि ये जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं ईमेल्स दो खोल के बताई हैं इस तरह आपने इसको चेक कर लेना है कि ये वाकई हो चुकी हैं अब मैं आपको बताता हूँ कि जब आप ये सारी चीज़ें कन्फर्म करने के बाद फ़ीस पे कर देते हैं और आपका एल एम पासवर्ड आ जाता है तो फिर आपको आपने ये चेक कैसे करना है कि तो तो क्या वाकई एग्जामिशन हो गई है और आपके सेमेस्टर में एल में कैसे पता चलेगा तो मैं आपको बताता हूँ एडमिशन होने के बाद जब आप एल अपना एक्टिव कर लेंगे उसमें भी अगर कोई मसला हो तो फिर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पे तो आपने एल ओपन करने के बाद यहाँ पे चेक करनी है कि माई जो स्कीम ऑफ स्टडी है ना यहाँ पे चेक करेंगे माई तो यहाँ पे आपको सेमेस्टर पूरे नजर आएंगे ठीक है यहाँ पे कोई भी अगर स्टडी स्कीम है आपकी तो आपको अगर थोड़ा सा यहाँ पे करेंगे तो मैं जूम कर देता हूँ तो यहाँ कि आपके जो फर्स्ट सेमेस्टर है ये आप कोई भी हो सकते हैं किसी भी तरह का जो पाँचवें सेमेस्टर में एडमिशन ले रहा है किसी भी डिग्री में वो स्पेसिफाइड नहीं है कि वो इसी तरह ही आ, कोई हो ठीक है तो आप यहाँ देखेंगे कि आपके जो फर्स्ट सेमेस्टर में है आ, कुछ के सामने पेंडिंग लिखा है कुछ के सामने एग्जाम लिखा है ये वही चीजें हैं जो मैंने अभी आपको दिखाई हैं जो इस शेप में थी यानी कि सी एस वन जीरो सब्जेक्ट एग्जाम्पेड होंगे और इनको बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे एग्जाम्पेड लिखा होगा यानी ये पढ़े बगैर ही आपके पिछले डिग्री की बेस के ऊपर पास हो चुके हैं तो इस तरह ये कन्फर्म कर लें अः यहाँ पे जितने भी एग्जाम्पेड हुए हैं वो हर सेमेस्टर के सामने लिखे हुए हैं तो अब ये इस आगे पीछे किस तरह होते हैं एग्जाम्पेड तो ये सब्जेक्ट के ऊपर होता है क्योंकि तो सीक्वेंस के साथ आ, कोई भी कोर्स एग्जामेशन नहीं होती तो सब्जेक्ट के ऊपर देखा जाता है कि कौन कौन सा सब्जेक्ट मैच कर रहा है जो आपने पहले डिग्री की हुई है ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर ये होता है सारा कुछ तो उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी और बाकी अभी तक जो मैं आपको बता दूं कि जिनके आज जिन्होंने 10 तारीख है और एडमिशन आज कराए हैं उनको मज़ीद कुछ दिन वेट करना पड़ेगा लेकिन 16 से पहले पहले क्योंकि 16 को क्लासें होनी है उससे पहले पहले अगले एक दो दिनों में वो सब को ही ई आ जाएगी और उसके बाद फिर वो फ़ीस जमा करा सकते हैं लेकिन मैं आपको फिर रिकमेंड करूंगा कि फ़ीस जमा कराने से पहले आपने कोर्स एग्ज़ैमशन की ईमेल को लाजमी सी तरह चेक कर लेना आपने अपने इनबॉक्स में इनबॉक्स ये इनबॉक्स है और ये फिर नीचे जाके स्पैम फोल्डर है इसमें दोनों में ही आती हैं बिल्कुल मोबाइल अपने आ, आ, क्लियर रखें ई वगैरह प्रॉपरली वहाँ पे सिक्रोनाइज हो रही हो तो उसके बाद जो आपको मैं आपको बता दूं कि एग्जामेशन के बाद एक ईमेल आती है ऑफर लेटर तो ऑफर लेटर में आ, जो है आपको ये कंप्लीट ये डिटेल नहीं होती वहाँ पे एक सौ चौंतीस लिखे होते हैं कि आपको एक सौ आपको कम्प्लीट करने हैं बी सोशियोलॉजी है, है. अस्सलाम वालेकुम जो ऑफर लेटर है ना वो सिंपल होता है कि ये आपकी डिग्री है इतने क्रैट हाउस आपको कंप्लीट करने हैं और आप फीस जमा करवा दें सिंपल होता है तो उस ऑफर लेटर के ऊपर तो कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए क्योंकि उससे पहले आपको अलग से ई बेल्स के ज़रिए कंफर्म कर दिया जाता है और कन्फर्म किस तरह किया जाता है ये मैं आपको तफसील से बता चुका हूँ और अब आपने ये क्लियर कर लीजिएगा एक चीज़ के जब आप एल मैं एस ओपन कर लेंगे तो फिर आपके एल में जैसे ही आप उसको चेक करते हैं स्पेशली जब आप जाएंगे कोर्स सिलेक्शन में तो कोर्स सिलेक्शन में आपको ना वहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर नज़र आएगा तो फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट पूछते हैं कि हमारा तो यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर लिखा हुआ रहा तो इसका मतलब ये है कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी में तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर है चाहे आप पाँचवें सेमेस्टर में आ रहे हैं तो जो भी पढ़ा है एग्जामेशन हुई है वो आपकी पिछली यूनिवर्सिटीज़ की बेस के ऊपर हुई है तो वर्चुअल यूनिवर्सिटी में आपका पहला सेमेस्टर है इस वजह से यहाँ पे सेमेस्टर नंबर वन लिखा हुआ आ रहा है और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे तो ये नंबर जो है वन से आगे बढ़ता जाएगा टू होता जाएगा थ्री फोर आगे जैसे जी जैसे जैसे आप वर्चुअल यूनिवर्सिटी में पढ़ते जाएंगे आगे बढ़ते जाएंगे ये सेमेस्टर वगैरह चेंज होते जाएंगे और उम्मीद है कि जो मकसद था हमारी वीडियो के टॉपिक्स हैं किस तरह आपने कन्फर्म करना है वो आपको समझ आ गई होगी सारी चीज़ें तो अब जो ये वन सेमेस्टर लिखा हुआ है चूँकि वर्चुअल में अभी पहला सेमेस्टर है इस वजह से वन है तो उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद है सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस चैनल को ताकि जितनी भी वीडियोज़ आने वाली हैं आ, क्योंकि आपको बहुत सारी मालूम रिक्वायर्ड हैं जो आपको इसी चैनल से मिलेंगे सब्सक्राइब कीजिएगा पसंद आई वीडियो तो लाइक कीजिएगा दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा वियो खान पर आपका अपना चैनल और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह